कैसे करते हो मिठू? डांस कैसे करते हो? कैसे करते हो? करके दिखाना डांस। वाह, बस इतना ही? फिर करो मिठू, फिर करो। वाह चल एक दफ़ा फिर कर दो। कैसे डांस करते हो? एक दफ़ा फिर कर दो। फिर करो, डांस करो। फिर नाश्ता नहीं करना? नाश्ता नहीं करना? फिर मैं नाश्ता बना के देती हूँ। चलो बताओ कैसे करते हो? कैसे करते हो डांस? कैसे करते हो? कैसे कैसे मिठू? कैसे नहीं करना? कैसे करना है? कैसे डांस कैसे करना है? अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। इस चलो इस इस्लाम लो, इस इस्लाम लो, इस अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? डांस कैसे करता है मेरा बेटा? कैसे करता? कैसे करता मुझे बताना, बताना। क्या हुआ? किसको आवाज़न दे रहे थे बाहर बैठे हुए? पता नहीं था मामा कहाँ है? पता नहीं था मामा कहाँ है? डांस कैसे करता सोना मेरा? अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। डांस कैसे करता है मिट्टू? कैसे करता? नहीं इधर आ। चलो कैसे करता है मिट्टू डांस? कैसे करते हैं? करना जरा। मिट्टू सुबह सुबह शोर करना शुरू हो जाते हो हैं? सुबह सुबह शोर करना शुरू हो जाता है मुन्ना। नाश्ता करने। कैसे? चलो जाओ, जाना, जाओ, जाना कि नहीं? चलो डांस करो बेटी, डांस करो, डांस करो। वाह, एक दफ़ा फिर करो, डांस करो, डांस करो, करो, करो। ऐसे ऐसे करना डांस। कैसे करता है मिठू डांस? ए कैसे करता? सोना बाबू कैसे करता? वाह अब समझ आ गई आपको मैं क्या कह रही हूँ? सोना बाबू कैसे करता? सोना बाबू कैसे करता? ओए कैसे करता सोना? नहीं करना? सोना बाबू कैसे डांस करते हैं? मेरा प्यारा सा मिठू कैसे बेबी डांस करते हैं? बेबी कैसे डांस करते हैं? करना कैसे डांस करते हैं? वाह, कैसे मिठू? वाह, कैसे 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 डांस करता है बाबू? कैसे करता? जा रहे हो? इधर आओ, बात सुनो, इधर आओ। चलो आओ नाश्ता बना के दो, आओ आओ मैं अपने बेटे को नाश्ता बना के दूँ। आजो मुन्ने, डांस कैसे करते हो हैं?
कैसे मिठू डांस करते हैं? इधर आओ, बात सुनो, बात सुनो। इधर आओ, उधर नहीं जाना, इधर आओ।